स्नोरिंग यानी खर्राटे लेना। स्नोरिंग एक नॉइजी ब्रीदिंग हेल्थ प्रॉब्लम है जो एयरवे यानी सांस नली के पार्शियली ब्लॉक होने पर होती है। ये मैन और वुमेन दोनों को चाइल्ड एज, यंग एज और ओल्ड एज में कभी भी हो सकती है। आफ्टर एज 30 45% लोगों को स्नोरिंग की प्रॉब्लम होती है। खर्राटे लेना सामान्य नहीं है, ये आपकी ओवरऑल हेल्थ और लाइफ को इफ़ेक्ट करता है। इससे स्लीप डिप्राइवेशन के साथ साथ खून में ऑक्सीजन की कमी, कमज़ोरी, हेडेक, हाइपरटेंशन, माइग्रेन, हाई ब्लड प्रेशर, हार्ट प्रॉब्लम्स, रिश्तों में तनाव और स्लीप एपनिया जैसी मेजर हेल्थ प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। स्लीप एपनिया स्नोरिंग की नेक्स्ट स्टेज है। स्लीप एपनिया का मतलब है सोते समय एयरवे के कम्प्लीटली ब्लॉक हो जाने से सांस लेने में तकलीफ होना। इसमें व्यक्ति 10 से 15 सेकंड तक सांस नहीं ले पाता और दम घुटने से घबराकर उठ जाता है। ऐसा पूरी रात में कई बार होता है। ऐसे में नींद से उठने के बाद व्यक्ति बहुत ही ज़्यादा कमज़ोरी महसूस करता है। कॉजेज़ ऑफ स्नोरिंग। स्नोरिंग की सबसे बड़ी वजह है मुंह की ऊपरी सतह यानी सॉफ्ट पैलेट, थ्रॉट टिश्यूज़ और फेरिंग टिश्यूज़ का लूज हो जाना। ये लूज टिश्यूज़ सोते समय सांस नली में रुकावट पैदा करते हैं। ऐसे में सांस लेने पर इन लूज टिश्यूज़ में वाइब्रेशन होता है। ये वाइब्रेशन का साउंड ही खर्राटे या स्नोरिंग कहलाता है। कॉज नंबर 2, ओबेसिटी। मोटापे से पीड़ित व्यक्तियों के गले में इन और आउटसाइड स्टोर्ड फैट की वजह से सोते समय एयरवे पार्शियली ब्लॉक हो जाता है और स्नोरिंग की प्रॉब्लम होती है। कॉज नंबर 3, ओल्ड एज। ओल्ड एज में थ्रॉट टिश्यूज़ में वीकनेस के कारण सांस लेने पर वाइब्रेशन ज़्यादा होने से खर्राटों की समस्या होती है। कॉज नंबर 4, कोल्ड एंड कफ की वजह से नोज़ और थ्रॉट में सूजन एयरवे को ब्लॉक करती है। इनलार्ज्ड टॉन्सिल्स भी एयरवे को ब्लॉक करते हैं जिससे स्नोरिंग की प्रॉब्लम होती है। कॉज नंबर 5, अल्कोहल और स्लीपिंग पिल्स लेने और स्मोकिंग करने वाले लोगों में स्नोरिंग की प्रॉब्लम सामान्य से 2 गुना ज़्यादा होती है। अल्कोहल और स्लीपिंग पिल्स थ्रॉट टिश्यूज़ को ओवर रिलैक्स करते हैं और स्मोकिंग करने वाले लोगों के सांस नली में सूजन की वजह से सांस नली ब्लॉक हो जाती है। हाउ टू क्योर स्नोरिंग। अगर आपको स्नोरिंग की प्रॉब्लम है तो कभी भी अपनी पीठ के बल ना सोएं। पीठ के बल सोना एयरवे को ब्लॉक करता है, इसलिए आप अपनी दाईं या बाईं करवट लेकर सोएं। क्योर नंबर 2, योगा और प्राणायाम। डेली 10 to 20 मिनट्स योगा और प्राणायाम प्रैक्टिस करने से स्नोरिंग और स्लीप एपनिया की प्रॉब्लम में बहुत ही जल्दी फ्रूटफुल रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं। प्राणायाम और योगा करने से नोज़, थ्रॉट, माउथ मसल्स और फेरिंग टिश्यूज़ की लूजनेस ख़त्म होती है, जिससे कि एयर पैसेज क्लीन और ओपन रहता है। साथ ही ये आपकी लंग्स की कैपेसिटी को भी इम्प्रूव करता है। इनमें कपालभाति, भ्रामरी, अनुलोम विलोम, चैंटिंग ऑफ ओम, सिंहासन यानी लॉयन पोज, भुजंगासन, कोबरा पोज, धनुरासन, सूर्य नमस्कार बेनिफिशियल हैं। क्योर नंबर 3, आयुर्वेद के अनुसार स्नोरिंग के प्रॉब्लम में रोज़ रात सोने से पहले अपनी नॉस्ट्रल्स में 2 to 3 ड्रॉप घी की डालिए। ये स्नोरिंग की इंटेंसिटी को कम करता है। बेसिल, जिंजर, पेपर और कार्डेमम का काढ़ा बनाकर पीना भी लाभदायक है। क्योर नंबर 4, होम रेमेडीज़। सोने से पहले पानी में नमक मिक्स करके इससे गरारे करें या स्टीम इनहेलेशन से भी ब्लॉक एयर पैसेज को क्लीन कर सकते हैं। हाउ टू प्रिवेंट स्नोरिंग। हैवी डिनर को अवॉइड कीजिए। सोने से पहले ठंडा या तला हुआ खाना ना खाएं। अवॉइड अल्कोहल, स्मोकिंग और स्लीपिंग पिल्स। यूज़ रेज्ड पिलो। लिसन म्यूजिक एंड de-stress योरसेल्फ। फ्रेंड्स, मीडियम साउंड स्नोरिंग की प्रॉब्लम को चिन स्ट्रैप, माउथ गार्ड, नोज स्ट्रिप्स एक्सेट्रा एंटी स्नो डिवाइसेस का यूज़ करके टेम्पररीली सॉल्व किया जा सकता है। फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें। हेल्थ से रिलेटेड आगे और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।